अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो इन द प्रीवियस लेक्चर ऑफ आर्किटेक्टिंग ऑफ आईओटी, वी हैड अ डिस्कशन अबाउट सम की इश्यूज ऑफ आईओटी। देयर वर सिक्योरिटी की इश्यूज, सम की इश्यूज रिलेटेड टू द प्राइवेसी एज वेल एज सम इंटरऑपरेबिलिटी स्टैंडर्ड्स इशू, सम लीगल राइट्स एंड रेगुलेशंस एंड इमर्जिंग इकोनॉमी एंड डेवलपमेंट इशूज रिगार्डिंग द आईओटी। ओके, now in this lecture we are going to start a totally new concept, and that is technology considerations of IoT. okay, now I am sharing a PDF and we'll go through by that PDF. okay, so here this is your lecture 7 of IoT, and in this lecture we are going to start a new concept, that is the technology considerations of IoT. Now, in technology considerations of IoT, there are four layers. Okay, as you can see here, there are the four layers of technology considerations. Number one layer consisting of sensors technology. Number two layer is of wireless communication and networking. Number three layer is smart technology and computing. And number four is actuators. Okay, so we'll go one by one. So now we are going to start with layer number one, that is the sensors technology. The topmost layer is sensors technologies. It consists of the data collection, microcontrollers and others. Okay, now as you can see, there are the four layers of technology, there are the four layers in technology considerations of IoT, and we are talking about the topmost layer. So the topmost layer is sensors technology. Okay, we have already seen before what are the sensors and what is the technology of sensors. Sensors kya hote hain, hum pehle bhi dekh chuke hain ki sensors you can call it as an eye and ears of a control system. Okay, if you want to control anything you must sense it. Okay, so then sense karne ke baad hi tum kisi bhi cheez pe control kar sakte hain. So sensors technology. And sensors technologies में क्या है, तो it consists of the data collection. जैसे ही sensors अपना काम करते हैं, sensors sensing का काम करते हैं, वो sensing करने के बाद में वो एक तरीके का data होता है जो collect करते हैं through the help of microcontrollers and others. Okay, then उसके बाद में next layer, sorry next layer में here the sensors collect the data. After collecting the data, it is sent to the microcontrollers like Arduino, Raspberry Pi. Okay, so here sensors क्या होता है, sensors technology के अंदर सबसे पहले तो वो अपना जो काम होता है वो perform करते हैं, जो भी उनका work assign उनको रहता है. sensors अब जिस चीज के लिए भी हमने sense, जिस चीज में हमने sensor technology use की है, वो particular उस work को perform करेंगी. perform करने के बाद में वो क्या करेगी, उस वर्क से रिलेटेड डेटा कलेक्ट करेंगे. ओके, नाउ आफ्टर कलेक्टिंग द डेटा, हियर द सेंसर्स कलेक्ट द डेटा, बट आफ्टर कलेक्टिंग द डेटा, दैट डेटा इज सेंड टू द माइक्रो कंट्रोलर्स. ओके, लाइक आर्डियोनो एंड रास्पबेरी पाई, वेयर द कंट्रोल मैनेजमेंट ऑकर्स. देन विद द हेल्प ऑफ दीज माइक्रो कंट्रोलर्स, द डेटा कैन बी सेंड टू द क्लाउड थ्रू स्पेसिफाइड गेटवेज. ओके, यहाँ पे देखो टॉप मोस्ट लेयर के अंदर तीन जो है वो वर्क परफॉर्म होते हैं. सबसे पहले क्या है कि इट इज कंसिस्टिंग ऑफ द सेंसर्स टेक्नोलॉजी, जिसमें क्या होता है, सेंसर्स अपना वर्क परफॉर्म करते हैं एंड दे कलेक्ट सम काइंड ऑफ अ डेटा. ओके, देन स्टेप टू क्या है, द डेटा विच इज कलेक्टेड बाय द सेंसर्स इज सेंड टू द माइक्रो कंट्रोलर्स, एंड माइक्रो कंट्रोलर्स लाइक आर्डियोनो, रास्पबेरी पाई, दीज काइंड ऑफ द माइक्रो कंट्रोलर्स, दे गेट द डेटा कलेक्टेड बाय द sensors. Now what the microcontroller does, so with the help of these microcontrollers the data can be sent to the cloud through some specified gateways. Okay, so there are three steps which are related to your layer number one, sensors technology. Okay, what was first? First was the data, sensors perform their work and they collect some kind of data. That data is sent to the microcontroller like Arduino and Raspberry Pi. And after that, these microcontrollers send the data to the cloud through some gateway, through some specified gateways. Okay, now let's go through the second layer. The second layer is the wireless communication and networking. As you can see here,
Second layer is wireless communication and networking. Now we'll see what the second layer do. To enable the communication between the sensors and system and to interface between the machine to machine, thus this layer is being used. Okay, communication. Ab hamari next layer jo hai wo hai wireless communication and networking. So ab is layer ka kya kaam hai? So to enable the communication between the sensors and system, सेंसर्स और सिस्टम के बीच में कम्युनिकेशन इनेबल करवाने के लिए और साथ ही साथ टू इंटरफेस बिटवीन मशीन टू मशीन दिस लेयर इज बीइंग यूज्ड। अब इस ये लेयर जो है वो बेसिकली कम्युनिकेशन प्रोवाइड करने के लिए यूज होती है दो सिस्टम के बीच में या दो मशीन के बीच में या डिवाइसेस के बीच में, उनको एक दूसरे के साथ में कम्युनिकेट करवाने के लिए, एक दूसरे के बीच में कम्युनिकेशन एक इंटरफेस प्रोवाइड करने के लिए कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग की लेयर जो है वो यूज होती है. ओके, सो टू इनेबल द कम्युनिकेशन बिटवीन द सेंसर्स एंड सिस्टम एज वेल एज टू प्रोवाइड अ नेटवर्किंग इंटरफेस बिटवीन मशीन टू मशीन द कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग लेयर इज यूज. ओके, अब जैसे कि क्या कम्युनिकेशन के लिए हम क्या यूज कर सकते हैं? सो फॉर एग्जांपल वी कैन यूज द वाईफाई मॉड्यूल्स लाइक ESP8266. दिस मॉड्यूल इज यूज्ड टू प्रोवाइड द इंटरफेस विद आर्डुइनो माइक्रो कंट्रोलर्स. ओके, यहाँ पे मैंने एक छोटी सी एग्जांपल दी है, जैसे कि वाईफाई मॉड्यूल जो हमारे ESP8266 ये एक वाईफाई मॉड्यूल है, ये जो है वो हम यूज कर सकते हैं आर्डुइनो माइक्रो कंट्रोलर और वाईफाई मॉड्यूल के थ्रू इंटरफेस करवाने के लिए. ओके, देन द नेक्स्ट लेयर इज द स्मार्ट टेक्नोलॉजी एंड कंप्यूटिंग. ओके, एज यू कैन सी हियर नेक्स्ट लेयर इज द स्मार्ट टेक्नोलॉजी एंड कंप्यूटिंग. नाउ द नेक्स्ट लेयर इन स्मार्ट टेक्नोलॉजी इन एंड कंप्यूटिंग इन विच द क्लाउड बिग डेटा एंड एनालिटिक्स कैन बी डन. ओके, यहाँ पे जो हमारी स्मार्ट टेक्नोलॉजी एंड कंप्यूटिंग है, इस लेयर के अंदर अब कौन से वर्क्स परफॉर्म होते हैं? सो क्लाउड, द वर्क रिलेटेड टू द क्लाउड, क्लाउड डेटा एज वेल एज वर्क रिलेटेड टू द बिग डेटा एंड एनालिटिक्स ऑन दैट डेटा कैन बी डन. अगर आप इस चीज को थोड़ा देखेंगे तो आपको याद आएगा कि इसका ही सेम, ये जैसे लेयर्स है ना, उसी तरीके के सेम लेयर्स हमने बिल्डिंग आर्किटेक्चर ऑफ IoT के अंदर स्टडी किए थे. ओके, बिल्डिंग आर्किटेक्चर ऑफ IoT में भी हमने देखे कि सबसे पहली लेयर जो आती है वो डिवाइसेस की आती है, देन डिवाइसेस के बाद में सेंसर्स एंड एक्चुएटर्स पेयरिंग में आते हैं, आफ्टर दैट देयर इज द कम्युनिकेशन लेयर विच प्रोवाइड्स द कम्युनिकेशन एंड विच इनेबल्स द कम्युनिकेशन बिटवीन द सेंसर एंड द कंट्रोल मैनेजमेंट. ओके, कंट्रोलर्स थे वहां पे, कंट्रोल मैनेजमेंट था, एंड आफ्टर दैट इन द लास्ट लेयर वहां पे बिग डेटा, क्लाउड एंड एनालिटिक्स थे. Okay, so if you compare these technology considerations to the building architecture of IoT, they both resembles in this sense, in their layer sense. Okay, so smart technology and computing ke andar wahi cloud computing aati hai, saath hi saath big data se related and analytics on the collected data is done in smart technology and computing layer. And yahan pe ab dekho क्लाउड से रिलेटेड क्या वर्क परफॉर्म होता है? क्लाउड इज यूज्ड टू स्टोर अ डेटा विच इज कमिंग फ्रॉम द सेंसर्स एंड माइक्रो कंट्रोलर्स. ओके, यहाँ पे अब आपको क्लियर हो जाएगा कि अब यहाँ पे जो स्मार्ट टेक्नोलॉजी एंड कंप्यूटिंग के अंदर क्लाउड आया है, वो क्लाउड बेसिकली क्या वर्क परफॉर्म करता है? तो सेंसर्स ने जो डेटा को सेंस किया है एंड माइक्रो कंट्रोलर्स को जो डेटा उन्होंने पास किया है, ठीक है, सेंसर्स का काम क्या था फर्स्ट लेयर में? सेंसर्स जो है वो डेटा सेंस करते थे एंड सेंस किए हुए डेटा को या कलेक्ट किए हुए डेटा को माइक्रो कंट्रोलर को पास करते थे एंड देयर आफ्टर माइक्रो कंट्रोलर उस डेटा को क्लाउड तक पहुंचाता था. ठीक है, तो यहाँ पे क्लाउड अब आ गया कि क्लाउड कहाँ पे आ गया? तो क्लाउड इज यूज्ड टू स्टोर द डेटा विच इज कलेक्टेड और विच इज कमिंग फ्रॉम द सेंसर्स एंड माइक्रो कंट्रोलर्स. माइक्रो कंट्रोलर का काम होता था कि थ्रू द स्पेसिफाइड गेटवे जो सेंसर्स से डेटा आया है उस डेटा को क्लाउड तक पहुंचाना. अब वो डेटा क्लाउड में क्या हो रहा है? सो दैट डेटा इज बीइंग स्टोर्ड इन अ क्लाउड. अब एनालिटिक्स में क्या होता है? सो इन एनालिटिक्स मशीन लर्निंग कैन बी यूज्ड. ओके, एनालिटिक्स के अंदर मशीन लर्निंग का प्रोसेस जो है वो यूज किया जाता है. नाउ इन द लास्ट लेयर इज द एक्चुएटर्स विच इज यूज्ड टू कनेक्ट एंड इंटरैक्ट विद थिंग्स.
Okay, which is used to collect, sorry, which is used to connect and interact with the things. फोर्थ लेयर और आपके आखिरी आखिरी लेयर जो है वो एक्चुएटर्स की लेयर है. एक्चुएटर्स में क्या होगा, अब सेंसर्स एंड एक्चुएटर्स एक तरीके से एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं. सेंसर्स क्या करते हैं, सेंसर्स सेंस करने का काम करते हैं, डेटा को कलेक्ट करते हैं एंड उस कलेक्टेड डेटा के अकॉर्डिंगली एक्चुएटर्स जो है वो दे परफॉर्म, दे एक्ट ऑन द डेटा विच इज कलेक्टेड बाय द सेंसर्स. ओके जैसे कि वो मैंने आपको वो ग्रॉसरी डोज वगैरह का बताया था, तो ग्रॉसरी डोज वगैरह के अंदर भी ये एग्जांपल जो है वो फिट होती है कि सेंसर्स क्या करते हैं, जब एक स्पेसिफाइड लिमिट या एक सेट लिमिट के अंदर कोई ह्यूमन या कोई भी एक्शन परफॉर्म होता है तो उस चीज को सेंसर सेंस करके वो जो डोज है, ग्रॉसरी डोज है, वो ओपन होते हैं. ठीक है, ओपन होने का जो काम है वो किस तरीके का काम है कि एक्चुएटर सेंसर्स क्या करते हैं, सेंसर्स सिर्फ सेंस करते हैं कि एक स्पेसिफाइड लिमिट के अंदर कोई चीज एंटर हो रही है. एक बार वो डेटा जो है वो उन्होंने सेंस कर दिया, देन एक्चुएटर्स क्या करते हैं, एक्चुएटर्स एक्चुअली मेक दैट डोर ओपन फॉर द ह्यूमन. ओके, इसके अलावा सेंसर्स एंड एक्चुएटर्स की दूसरी एग्जाम्पल जैसे कि आप ये फायर अलार्म ले सकते हैं कि स्मोक डिटेक्शन सेंसर्स. स्मोक डिटेक्शन सेंसर्स में क्या होता है कि सेंसर्स जो है वो स्मोक, अगर किसी भी तरीके का स्मोक जनरेट होता है तो सेंसर्स उस स्मोक को डिटेक्ट करते हैं एंड डिटेक्ट करने के बाद में अलार्म बीपिंग या जो भी अलर्ट अलार्म होता है वो जो बचता है दैट कम्स अंडर द एक्चुएटर्स, बिकॉज द एक्चुएटर्स मेक द अलार्म रिंग और एक्चुएटर्स एक्चुअली मेक द अलार्म, क्या कह सकते हैं उसे, अलार्म को बजाना या तो फिर अलार्म को एक्टिव करना या मेक द अलार्म एक्ट, ये काम कौन करता है, एक्चुएटर्स करते हैं. सो समहाउ सेंसर्स एंड एक्चुएटर्स आर वेल कनेक्टेड टू ईच अदर, दे परफॉर्म और दे वर्क टूगेदर. ओके, सो द लास्ट लेयर इज द एक्चुएटर्स लेयर विच इज यूज टू कनेक्ट एंड इंटरैक्ट विद द थिंग. ओके, सो हमने आज फोर लेयर स्टडी किए हैं टेक्नोलॉजी कॉन्सिडरेशंस में. फर्स्ट लेयर वॉज द सेंसर्स एंड सेंसर्स टेक्नोलॉजी जो कि तीन स्टेप में काम करती है. सबसे पहले क्या होता है कि सेंसर्स डेटा को सेंस करते हैं, डेटा को कलेक्ट करते हैं, देन दैट कलेक्टेड डेटा इज सेंट टू द माइक्रो कंट्रोलर्स. सेंसर्स के थ्रू वो जो कलेक्टेड डेटा है वो माइक्रो कंट्रोलर को सेंड किया जाता है एंड आफ्टर दैट माइक्रो कंट्रोलर्स सेंड दैट डेटा टू द क्लाउड. ओके, वेयर या विद द हेल्प ऑफ अ स्पेसिफाइड गेटवेज. ओके, देन नेक्स्ट हमने जो देखा था वो था कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग, वायरलेस कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग. सो दिस इज टू इनेबल द कम्युनिकेशन बिटवीन सेंसर्स एंड सिस्टम एंड टू प्रोवाइड द इंटरफेस, अ नेटवर्किंग इंटरफेस बिटवीन द मशीन टू मशीन. कम्युनिकेशन, वायरलेस कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग, दिस टेक्नोलॉजी और दिस लेयर इज यूज बेसिकली टू प्रोवाइड और टू इनेबल द कम्युनिकेशन बिटवीन सिस्टम, बिटवीन द सेंसर एंड सिस्टम एंड टू प्रोवाइड अ नेटवर्किंग इंटरफेस. ओके, वायरलेस नेटवर्किंग इंटरफेस बिटवीन मशीन टू मशीन, बिटवीन सेंसर्स एंड सिस्टम्स, द वायरलेस कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग, दिस लेयर इज यूज. ओके, एंड इसके एग्जाम्पल में हमने देखा था कि अ वाई फाई मॉड्यूल which is used to interact with the Arduino microcontrollers. And then next technology was the smart technology and computing in which the cloud, big data and analytics done. Up cloud mein kya hota tha? The data which is coming from the sensors and microcontroller technology, that data is being stored in a cloud. Okay, and analytics can be done on that data. Or in analytics, we can do machine learning. And the last layer was the actuators layer. So in actuators is basically used to connect and interact with the things. Okay, it can work with sensors and actuators work along together. Okay, so this was the technology considerations of IoT and it is somehow resembles with the building architecture of IoT, because building architecture of IoT consists the same layers which are discussed in this technology considerations, sensors layer, the control management controllers layer, how the sensors and actuators work together in pairing, as well as some devices and other in the last layer there were the big data analytics, cloud systems, cloud computing. So somehow
The technology consideration, this architecture or these four layers resembles with the building architecture of IoT layers. ओके सो आई होप कि आप लोगों को आज का जो सेशन है वो क्लियर हो गया होगा, विच वॉज द टेक्नोलॉजी कंसिडरेशंस ऑफ IoT. ओके इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट लेक्चर विल बी स्टडिंग फंक्शनल व्यू ऑफ IoT. नाउ फ्रॉम द नेक्स्ट लेक्चर विल बी स्टडिंग सम सर्विस आर्किटेक्चर ऑफ IoT एंड देयर आर फंक्शनल व्यू ऑफ IoT, सम रेफरेंस आर्किटेक्चर्स रिलेटेड टू द IoT एंड डोमेन मॉडल्स, एंड देर आर मेनी थिंग्स लाइक कॉमन मैसेज एक्सचेंजिंग पैटर्न्स विच कम्स अंडर द इंफॉर्मेशनल व्यू ऑफ IoT. सो देर आर मेनी आर्किटेक्चर्स रिलेटेड टू द सर्विसेज विच आर प्रोवाइडिंग थ्रू IoT. ओके सो इनशाला फ्रॉम द नेक्स्ट लेक्चर विल बी स्टार्टिंग फंक्शनल व्यू ऑफ IoT. ओके देन आज का सेशन हम इधर ही खत्म करते हैं. नेक्स्ट लेक्चर में विल बी स्टार्टिंग द फंक्शनल व्यू ऑफ IoT. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस लेक्चर और अटेंडिंग दिस लेक्चर.